पागल हो गई हो क्या? ऐसा बर्ताव क्यों कर रही हो? पास रहती हो मगर ऐसा लगता है कि कोसों दूर हो। कहती थी कि मुझे खोना नहीं चाहती और अब जिंदगी से निकालने की बात करती हो। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा तुम चाहती क्या हो। चाहे 100 बार यादें मिट जाएं, मैं फिर उनमें आके बसूंगा क्योंकि तुम सिर्फ मेरी हो। तुम्हें समझ नहीं आता क्या? भूल जाओ तुम मुझे। मैडम कोई प्रॉब्लम है क्या? क्या चाहिए तेरे को? हाँ वो चाहिए मुझे। नहीं दे सकता ना तो निकल यहाँ से।